भैया जी, आपने मेरी बेटी के लिए जो उपचार बताया, उसको 2-3 दिन पहले सांस की तकलीफ हो रही थी और सांस लेने में तकलीफ थी और साथ में उसको वीकनेस फील हो रही थी। उसके लिए आपने 5-6 तुलसी के पत्ते, काली मिर्च, दो लौंग, 2-3 चुटकी दालचीनी, अजवाइन और 7-8 मुनक्के या किशमिश सभी को कूटकर 1 कप पानी में उबाल कर छान कर देने के लिए कहा था। इसको मैंने दिन में 3 बार दिया और 3 बार इसको अजवाइन की भाप भी दी, जिससे कि वो अब बहुत 90% तक सही है। 3 दिन में उसको इतना फ़र्क पड़ गया। इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत आपकी कृपा। थैंक यू भैया जी। स्वस्थ परिवार समृद्ध परिवार, इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे सफल सरल घरेलू उपचार परिणाम और अनुभव को प्राप्त कर आप अपना विश्वास ज्ञान बढ़ा सकें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अन्य विशेष जानकारी हेतु जरूर पढ़ें। साथ ही किसी भी घरेलू चिकित्सालय सलाह हेतु भाई राजीव दीक्षित जी के एकलव्य रूपी शिष्य भाई गोविंद शरण प्रसाद, जिनका फोन नंबर 9951481111, इस पर व्यक्तिगत व्हाट्सएप संदेश कर संपर्क करें। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।